हाय गाइस, कैसे हो आप सब। मैं हूँ आफ्टर दी, आप देख रहे हैं मिस गाइड। स्वागत है मेरे एक नई वीडियो पे। जिसने मेरा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले और पास में बेल आइकन को दबा दे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो वीडियो को ज़्यादा देर नहीं करते हुए जल्दी से शुरू करते हैं। यहाँ पर हम जो देख रहे हैं ना, इसके अंदर सॉकेट होता है वो ही टूट गया है। तो ज़्यादा देर नहीं करते, इसको हम खोल कर देखते हैं अंदर और कोई फॉल्ट है कि नहीं। तो गाइस यहाँ पर आप देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पर चार्जिंग सॉकेट था वो बदनसीबी से उखड़ गया है। तो हम यहाँ पर सीधे से क्या करेंगे, और एक बाजार से सॉकेट हमने खरीद कर लिया आया है, वो है देख लीजिए फ्रेंड, ये आसानी से मार्केट में सिर्फ 5 रुपीस में मिल जाएगा। और फ्रेंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इस सारी चीज़ का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप खरीद सकते हो। तो हमें यहाँ पर चार्जर से कनेक्ट करके सीधा देख लेते हैं यहाँ पर प्लस और माइनस कहाँ पर जोड़ने से ये काम करेगी। तो हमने फ्रेंड ढूंढ लिया है, तो देखिए फ्रेंड लाइट ग्लो कर रहे हैं। तो हम आपको दिखाएंगे आप कहाँ पर जोड़नी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस तार को सोल्डिंग लगा लेंगे, थोड़ी सी लगा के यहाँ पर जो टर्मिनल है ना, यहाँ पर हमने सोल्डिंग कर देंगे। जैसे ऐसी तरह इस तरह से हमने सोल्डिंग कर दिया है, यहाँ पर आप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो प्लस के तार है उसको हम डायरेक्ट से कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमने सोल्डिंग आयरन के सुविधा से सोल्डिंग कर दिया है ऐसे। हम यहाँ पर फिर से चार्जर को लगा के देखते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। तो ये चार्जर हमने कनेक्ट कर दिया है। तो गाइस देखिए फ्रेंड, ये चार्जिंग हो रहा है। तो इसी बात पे तो फ्रेंड एक लाइक बनता है। तो फ्रेंड इस सॉकेट को हमने यहाँ पर सीधे से फिट कर देंगे। इसलिए यहाँ पर हम दांतल से सोल्डिंग आयरन से बड़ा सा होल्ड करते हैं, होल्ड करके इसको हम यहाँ पर बैठा देंगे। देखते रहे फ्रेंड। देखिए फ्रेंड यहाँ पर हमने बैठा दिए हैं और इसको हम क्या करेंगे, आप स्क्रू से टाइट कर देंगे कस के। तीनों इसको यहाँ पर लगा देंगे। हम यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा रहे हैं आपको। गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। मुश्किल 2 लफ्जों